নবী হযরত মোহাম্মদের জন্মদিন উপলক্ষে মুসলিম সম্প্রদায়ের মানুষ আজকের দিনটি ঈদ মিলাদ উন্নবী হিসাবে পালন করেন অনেকে আবার এই দিনটিকে নবী দিবস হিসাবেও পালন করে থাকেন নবীর জন্মদিনের নামে এই দিনটি পরিচিত ইসলামের শেষ নবী বা বার্তাবাহক ও রসুল ছিলেন হজরত মোহাম্মদ তার প্রতি সম্মান প্রদর্শনের জন্য এই দিনটি সারা সারাদেশের সাথে সাথে শিল্পাঞ্চলেও অত্যন্ত শ্রদ্ধার সাথে পালন করে মুসলিম সম্প্রদায়ের লোকেরা সেই মতে সোমবার দিন সকালে দশটার সময় বৃষ্টিকে উপেক্ষা করে এই দিনটি পালন করে মুসলিম সম্প্রদায়ের লোকেরা हम लोग पैगम्बर साहब का हर एक चीज हम लोग अपना हुक्म से हम लोग उनका हुक्म से चलते हैं जिस तरीका से हम लोग खुशी मनाते हैं ईद का समय में उस तरीके से हम लोग ईद में दुनावी में भी खुशी मनाते हैं हम लोग पैगम्बर साहब का हम लोग अपना उनका जन्मदिन मनाते हैं जिस दिन में हम लोग आज जन्म दिया था हम लोग पैगम्बर साहब उसका खुशी में हम लोग ये आज जुलूस निकाल करके मिठाई बांट करके हम लोग फातिया करा करके रोजा रख के नमाज पढ़ के मनाते हैं जुलूस कहाँ से निकाले और कहाँ तक गए ये हम लोग नबीनगर से आई और नियामतपुर मस्जिद मोहल्ला से होते हुए आई बाजार होते घूम के वापस फिर अपने और नियामतपुर बाजार और नियामतपुर नबी नगर तक अपना मोहल्ला तक पहुँच गई अपना नाम बताइए मेरा नाम मोहम्मद सबीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी माइनॉरिटी डिपार्टमेंट का जनरल सेक्रेटरी